एक छोटे प्यारे बंदर का नाम गोलू था। वो जंगल के किनारे एक बड़े पेड़ पर रहता था। गोलू बहुत शरारती था, लेकिन दिल से दयालु था। एक दिन जंगल में तेज आंधी आई और एक नन्हा हिरण कीचड़ में फंस गया। सब जानवर डर गए, पर गोलू हिम्मत करके नीचे उतरा। उसने अपनी पूंछ और टहनियों की मदद से हिरण को बाहर निकाला। सारे जानवर खुश हो गए और गोलू की तारीफ करने लगे। उस दिन से गोलू समझ गया कि असली ताकत सिर्फ खेल में नहीं, बल्कि दूसरों की मदद करने में है। और ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर जाएं।